हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ बोट स्टोन 1400 वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ। इसकी डिटेल्स एंड साउंड टेस्ट सब हम लोग करेंगे, तो आई विल बी शोइंग यू वन बाय वन। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे। इसकी स्पेसिफिकेशन होता है 30 वैट डायनामिक HD साउंड। इसके आगे दो स्पीकर्स लगे हुए, इधर एक है, एंड यू गेट टू ट्यूटर्स ओवर हियर। एंड 15 वैट का एक स्पीकर है, 15x2। इसकी बैटरी बैकअप के बारे में बात किया जाए तो इट्स अप टू 7 आवर्स। रिचार्जेबल बैटरी भी है, 2500 mAh लिथियम बैटरी विथ टाइप C चार्जिंग केबल। तो इसके अंदर ब्लूटूथ, ऑक्स, USB आपको मिलता है। एंड दिस इज़ अ वाटर प्रूफ कॉम्पैक्ट IPX5 सर्टिफाइड वाटर रेजिस्टेंट स्पीकर है। इसके अंदर दो मोड आते हैं, यू गेट इंडोर मोड एंड आउटडोर मोड। तो इसमें बिल्ट इन माइक भी है दैट अलाउस फॉर कम्युनिकेशंस एंड एक्टिविटी। और इसके वेट के बारे में बात की जाए तो इट्स अराउंड 3 kgs। और इसकी प्राइस के बारे में बात किया जाए तो इट्स अराउंड 4999 इन अमेज़ॉन। तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है प्राइस। 5000 रफली राउंड फिगर 5000 पकड़ के चलिए। दूसरे स्पीकर्स के साथ अगर कंपेयर किया जाए तो दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट ब्लूटूथ स्पीकर्स अवेलेबल इन मार्केट राइट नाउ अंडर 10,000। अगर आप 10,000 के अंदर कोई ब्लूटूथ स्पीकर लेना चाहे बोट स्टोन 1400, तो मेरे हिसाब से दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट साउंडिंग स्पीकर अवेलेबल इन मार्केट राइट नाउ। इसकी क्लैरिटी बहुत अच्छी है, इसका बेस अच्छा है, लाउड है। तो इसके बारे में डिटेल्स इतना ही मैं दूंगा। उससे पहले मैं आपको ऊपर ये बटन्स के बारे में बता देता हूँ। दिस इज़ पावर ऑन ऑफ बटन, दिस इज़ वॉल्यूम बटन, दिस इज़ प्ले एंड पॉज बटन, दिस इज़ वॉल्यूम बटन अगेन, एंड दिस इज़ इक्वलाइजर मोड, इंडोर एंड आउटडोर मोड। एंड ये जब ये आप चालू करते हो, सी गाइस, अब जब ऐसे चालू करते हो तो यू विल गेट अ ब्लू लाइट। एंड ये चार्जिंग की लाइट्स है कि आपका ब्लूटूथ स्पीकर कितना चार्ज है। ये अभी पूरा चार्ज है, 3 सेल दिखा रहा है, 3 लाइट दिखा रहा है, तो ये फुल चार्ज है। एंड जो इसका बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात की जाए तो ये जो आगे का मैश है, ये जो ग्रिल आप देख सकते हो, इसमें बोट करके भी लिखा है, तो ये पूरा स्टील है। तो दिस इज़ अ वेरी गुड बिल्ड क्वालिटी। और इसके साथ ये स्ट्रैप आ जाता है, स्ट्रैप मिल जाता है आपको बॉक्स के अंदर। एंड दिस इज़ अ सबवूफर। ये साइड पे आपको अंदर वूफर लगा हुआ है, इट हैज़ बोथ द साइड सबवूफर्स। और ये साइड में भी आपको वूफर मिल जाता है, दोनों साइड में, इसके दोनों साइड पे वूफर है। एंड अगर नीचे दिखाऊँ तो ये आपको रबर है, रबर टाइप है, तो कहीं भी आप रखोगे तो ये स्लिप नहीं होगा, तो ये प्रॉपरली होल्ड करके रखेगा। सॉरी गाइस, ये थोड़ा गंदा हो गया है, डस्ट बहुत जल्दी पकड़ता है। एंड अगर आपको पीछे से दिखाऊँ, you get a DC 5 volt type C charging point, this is aux point, this is a USB point। आप अपना फ़ोन भी चार्ज कर सकते हैं इससे। और वेट की बारे में बात करो तो इट्स अराउंड 3 kgs। ये देखिए, ये स्ट्रैप की वजह से इट्स वेरी इजी टू कैरी एनीवे यू वांट टू। और अब भी इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करते हैं। आई टेल यू अबाउट साउंड क्वालिटी। तो अभी हम स्पीकर को कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, अभी ये कनेक्ट हो चुका, अभी ये स्पीकर कनेक्ट हो चुका है मोबाइल फ़ोन से। तो आपको मैं इसकी साउंड टेस्ट करवा देता हूँ।
इसकी आवाज़ की बात करूँ तो गाइस ये बहुत अच्छा है, बहुत लाउड है, क्लियर है, बेस इज़ गुड। मैं अभी आपको साइड के दो सबवूफर के ये जो दो पैनल्स है, आई रिमूव दिस एंड आई ओपन कर देता हूँ। आई रिमूव दिस और मैं प्ले करता हूँ। ये देखिए हम लोगों ने ये निकाल दिया है साइड का। फाइव थाउजेंड के अराउंड आपका बजट है तो दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट ब्लूटूथ स्पीकर्स यू कैन गो फॉर इन द मार्केट राइट नाउ। तो इसके ऊपर तो आई डोंट थिंक कि इससे अच्छा ये रेंज में स्पीकर आपको मिल सकता है। एंड नेगेटिविटी की बात करी जाए तो नेगेटिविटी मेरे हिसाब से मैं कुछ बोल नहीं सकता हूँ। नेगेटिविटी मेरे को कुछ दिख नहीं रही है। सिर्फ एक चीज़ बोल सकता हूँ कि ये थोड़ा सा बड़ा है कंपेयर टू अदर स्पीकर्स लाइक सोनी JBL एंड ऑल। ये बड़ा है, लेकिन ये बड़े होने के बावजूद ये उन JBL एंड सोनी से बहुत लाउड है। You can go for this speaker, guys. Thank you for watching and please don't forget to subscribe my channel.